सो जैसे ही कंप्लीट हो जाता है आवाज़ आती है और यहाँ से लाइट ब्लिंक करती है येलो। ओके, सो व्हाट विल डू नाउ, हम इधर साइड जाएंगे तो हम ड्राई सेलेक्ट करेंगे। ओके, तो इसमें अलग अलग ड्राई का है। ओके, लाइक कॉटन ड्राई, सिंथेटिक ड्राई, वूल ड्राई, सबका टाइम सेम है। सो हम जो है मेनली कॉटन ड्राई पे मैं इसको रख के सेट करके लाइक दिस एंड आई विल स्टार्ट। इट विल अगेन स्टार्ट एंड इसके बाद ये कंप्लीट हो जाएगा एंड देन यू जस्ट कैन ओपन इट एंड अपने कपड़े आप सुखा सकते हो। ये नॉर्मली ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही सूखे हुए निकलेंगे, बट इट्स गुड। तो आप एक बार इसको ड्राई पे लगा सकते हो।